सब गाइस तो कैसे हो आप। तो आज मैं बताऊंगा जैसे शोल्डर से आवाज़ें आ रही होती हैं, धड़ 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 आवाज़ें आ रही होती हैं, तो इसको हल करने के तरीका बताऊंगा कैसे हल करना है। तो आपके लेना सिर्फ रॉड, सही है, रॉड लेके लंबी सी कोई भी आपके जो हाथ में सही बैठ जाए, भारी ना हो ज़्यादा, और कहीं कावड़ भी ले सकते हो या कपड़ा वगैरह कुछ भी ले लो। एक्सरसाइज क्या करनी है मैं बता दूँ। पहले भाई आप ये रेड कलर का जो बटन है ना नीचे सब्सक्राइब नहीं कर उसको सब्सक्राइब कर दें। तो सब्सक्राइब कर दिया आपने, बहुत इजी है ये आपने इधर दो। तो ये आपने कैसे किया मैंने नहीं करना आपने डेली है भाई, सारी बन हो जाएगी, शोल्डर आपकी मजबूत हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए सब्सक्राइब